সড়ক নির্মাণের বিষয় নিয়ে অভিযোগের যেন অন্ত নেই কারণ মেলাঘর থেকে যে সোনামুরার যে রাস্তাটা রয়েছে সেই রাস্তায় এক প্রকার নির্মাণের দায়িত্বে থাকা যে সতীশ সতীশ প্রসাদ তিনি কনস্ট্রাকশন কোম্পানির বিরুদ্ধে একটা ক্ষোভ উগরে দিয়েছেন এবং প্রায় সাড়ে ১৩ কিলোমিটার রাস্তাটি নির্মাণের গুণগত মান এবং তার কচ্ছপ গতির কারণে বহুবার সংবাদ মাধ্যমে প্রকাশিত হয়েছে কিন্তু তারপরেও দায়িত্বপ্রাপ্ত ঠিকাদার সংস্থাটির কোনো রকমের হেলদোল নেই নির্মাণ রাস্তার স্থানে স্থানে মানুষের নির্মাণ কাজ নিয়ে বিভিন্ন সময় একটা ক্ষোভ প্রকাশ করলেও প্রশাসনের কর্তা ব্যক্তিদের কোন নজরদারি তাতে নেই যার ফলে রাতের আঁধারে লোকচক্ষুর আড়ালে যথেচ্ছা ইচ্ছে সেখানে নির্মাণ কাজ তাদের মতো করে তারা চালিয়ে যাচ্ছেন গতকাল গভীর রাতে ভারী বৃষ্টিপাত চলাকালীন সোনামুড়ার রবীন্দ্রনগর ইটভাটা সংলগ্ন এলাকায় চলছিল সড়কের পিচ ঢালাইয়ের কাজ বৃষ্টির মধ্যে চলা এই ঢালাইয়ের স্থায়িত্ব নিয়ে প্রশ্ন তুলেন এলাকাবাসী আর কাজ আটকে দেওয়ার চেষ্টা করলেও গায়ে মানেন না আপনি মোড়ল ধাঁচে এই কাজ চালিয়ে গেছেন এনএইচআই ডিসিএল থেকে ১১১ কোটি টাকা মূল্যের বরাত পাওয়া নির্মাণকারী সংস্থাটির বিরুদ্ধে আক্রোশ ক্ষোভ উগরে দিয়েছে এলাকাবাসী কাজের দায়িত্বে থাকা প্রজেক্ট ম্যানেজার ঘটনাস্থলে আসলেও সাফাই গাইতে শুরু করেন এক প্রকার শাক দিয়ে মাছ ঢাকার চেষ্টা করেছেন এই নির্মাণ সংস্থার ব্যক্তি কি রয়েছে এলাকাবাসীদের পক্ষ থেকে কি অভিযোগ উঠে আসছে শুনুন বারিশ মে কোন কাম করতা হে आएंगे सबसे बात कौन सी सर आ रहे आपका नाम क्या है यहाँ पर आपका ड्यूटी क्या है आपका ड्यूटी क्या है यहाँ पर बताइए आप आ रहे सबसे आपसे ना आपका नाम क्या है बताइए ना पहले आपका नाम बताइए पहले आप जाइए मत आपका नाम बताइए हम नहीं रहे हम यहीं पर रहे हैं नाम, नाम क्या, क्या है आपका नाम का नाम बताइए ना आ रहे हैं सबसे बात अरे आपका नाम बताइए ना तकलीफ है मेरा नाम जान के कीजिए बताइए आपका नाम पहले बताइए ना बाकी सर का नाम भी हम लोग जान लेंगे नहीं नहीं आपका नाम पहले बताइए तो दीजिए आपका नाम बताइए ना सर सर हेलो सर आपका नाम बताइए सर क्यों जब बारिश नहीं हो रहा था हाँ। और ये जो अभी मटेरियल हम बिछा रहे हैं हाँ। इसमें मैं आपको बोलता हूँ कुछ नहीं होगा ये प्रॉब्लम होता है जब हम लोग डब्ल्यू एम का जो गिट्टी वाला मटेरियल रखते हैं उसमें इसका दिक्कत हो रहा है लेकिन इसके नीचे ऑलरेडी एक लेयर ये जो मेरा डीबीएम का कालेवर है ये दो लेयर है इसके ऊपर एक लेयर और है बेयरिंग फोर्स का टोटल तो तो तीन लेयर है एक लेयर में ऑलरेडी कर दिया हूँ इससे पहले तो ये लेयर जो कुछ रहा हूँ उसमें एकदम ही दिक्कत नहीं है अभी मेरा अंडर कंस्ट्रक्शन रोड है अगर मैकेनिकल कुछ फोर्स से कुछ हो रहा है मैं उसको नेक्स्ट डेय उसको ऑलरेडी मेरी जब मैं प्रोजेक्ट को हैंड ओवर करूंगा उसके बाद पाँच साल भी रिपेयरिंग मेरा है इसकी मैं देखूंगा उसको तो करूंगा अगर कोई सपोज मतलब कुछ हो रहा है रोड को तो अंडर कंस्ट्रक्शन में कभी खराब होता है कभी ठीक होता है लेकिन अभी ये जो मटेरियल हम लेइंग कर रहे हैं या कोई किसी से भी इसका क्वालिटी वगैरह चेक करा सकते हैं इसमें कोई पॉट नहीं है और यहाँ पे हम लोग गिट्टी का लेइंग करते हैं जब फर्स्ट लेयर करते हैं उसमें बारिश में दिक्कत है इसमें मैं प्रॉमिस करता हूँ कुछ नहीं होगा क्यों रात क्यों क्यों काम चल रहे हैं आप लोग नहीं मेरा एक्चुअली क्या है प्लांट है पमवाड़ी में हाँ। पमवाड़ी में प्लांट है वहाँ पे एक स्कूल चलता है तो हमारे वहाँ पे दिन में प्लांट चलाने में प्रॉब्लम है और ट्रैफिक का इशू इस है इसलिए हम लोग दिन में नहीं करते हैं। हम लोग इधर का जो भी हम लोग किए हैं कहीं खराब भी नहीं हुआ है और हम लोग नाइट में किए हैं हम लोग का नाइट में ही वहाँ से करा रहे हैं एक्चुअली उसका की नाइट में काम करने के लिए आप लोगों का कोई परमिशन है क्या हम लोग तो डे नाइट काम कर सकते हैं डे नाइट वो जो सूखे मौसम में रात बारिश के मौसम में वो आप लोग कर सके क्या बारिश तो इमीडिएटली आ जाता है ना तो आज सारे दिन से वो हालत खराब था ना पब्लिक लोग भी बोल रहे थे सारा दिन वो हालत खराब था तो आप लोग रात को क्यों कर रहे हैं ऐसा काम मेरा शाम में जैसे बारिश खत्म हो गया था बारिश होने से तो मेरा प्लांट भी नहीं चलेगा जहाँ से मटेरियल जाता है वो प्लांट भी नहीं चलेगा बारिश अगर होगा तो वहाँ पे मौसम क्लियर था और साइड पे भी जैसे दो माल निकला उसके बाद बारिश शाम के बाद से ही बारिश शुरू हो चुका था फिर भी आप लोगों का काम चालू है अभी तक बारिश चल रहा है मैं भी बिक भी चुका हूँ आप चुके हैं तो क्यों अभी तक काम चल रहा है अभी तो आप लोगों को रोकना का रोकने के लिए आपको जरूरत था ना क्यों चल रहा था सर वही कुछ चीजें मैं बता रहा हूँ आपको मेरा शाम में चार बजे प्लांट चालू हुआ दो हजार मेरा मटेरियल निकल गया उसके बाद आया बारिश मैं प्लांट को बंद करा दिया लेकिन अभी जो ये मटेरियल निकला है इसको मैं फर्स्ट लेयर में नहीं लैंग कर सकता हूँ टॉप तो लेयर लेंग करने से कोई दिक्कत नहीं तो आप लोग आप... आपका हिसाब से जो आप जो मटेरियल जो मिक्स करके रखे थे आपकी प्लांट पे तो वो खराब ना हो जाए इसलिए यहाँ पर बिछा दिया आपने ये भी आपका सुबह भी आइएगा एक बार ट्वेंटी फोर आवर्स बाद इसको देखिएगा ट्वेंटी फोर आवर्स तक ये माल गर्म रहता है ट्वेंटी फोर इयर्स के बाद आवर्स के बाद भी आइएगा तो ये मटेरियल अच्छा ही दिखेगा ऐसा ही दिखेगा ना, दो, दो दिन के बाद दो, तो वो तो खराब हो जाएगा तो आप लोगों तो दो दिन बाद तो मैं भी जा नहीं रहा हूँ ना मेरे को भी अभी लगेगा यहाँ टाइम करने में मैं भी আপনারা শুনলেন নির্মাণ সংস্থার পক্ষ থেকে বক্তব্য এবং তারা বললেন যথারীতি তারা এবং অন্যদিকে এলাকাবাসীদের পক্ষ থেকে অভিযোগ যে শাক দিয়ে মাছ ঢাকার চেষ্টা করছেন তারা সুনামুরা অন্যদিকে থানার পুলিশের পক্ষ থেকে ছুটে আসে যদিও সেখানে তাদের এই নির্মাণ কাজ থামাতে পারেনি উদয়পুরের মাতাবাড়ি থেকে শ্রীমন্তপুর স্থলবন্দর পর্যন্ত এই সড়কটি নির্মাণের কাজ শুরু হয়েছে বহু আগে থেকেই ভেরাকর পেট্রোল পাম্প থেকে সুনামুরা শ্রীমন্তপুর শ্রীমন্ত পর্যন্ত অংশের কাজ উল্লেখিত নির্মাণ সংস্থাটির হাতেই রয়েছে প্রায় সাড়ে তিন বছর যাবো তো এই কাজটি সম্পূর্ণ না হওয়ায় একরাশ রাস ক্ষোভ দিয়েছেন এলাকাবাসীও নিয়ে নিশ্চি ছোট্ট একটি বিজ্ঞাপন বিরতির সঙ্গে থাকুন